हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं मैक्सटॉ पी सिरप के बारे में। तो इसका उपयोग सर्दी खांसी में किया जाता है बच्चों में और इसको मैन्युफैक्चर करता है जॉइंटस हेल्थ केयर। इसमें जो कंटेंट है वो है क्लोरोफिनारामाइड मिलिएट 1 mg, पैरासीटामोल 125 mg एंड फिनाइलप्रिन 5 mg है ईच 5 ml में। इसका 60 ml का बॉटल है जिसकी कॉस्ट रहती है 90 रुपया। और जब आप बच्चों को देते हैं तो क्या फ़ायदे देखने को आ सकते हैं, क्या नुकसान हो सकता है, साइड इफ़ेक्ट, और ये जो दवा का मॉलिक्यूल कैसे वर्क करता है और कितने समय तक देना है, किन-किन कंडीशन में। तो पूरी जानकारी के लिए आप वीडियो के अंत तक बने रहें। और आप चाहते हैं कि मेडिसिन की जानकारी आपको ऐसे ही हिंदी मिलती रहे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। मैक्सट्रा पी सिरप तभी दिया जाता है जब बच्चों की नाक बह रही है, सर्दी है, खांसी है, बच्चों को बुखार के साथ में हो रहा है, खांसी सर्दी, या बच्चों को बदन दर्द हो रहा है बुखार साथ सर्दी खांसी के साथ में, तब दिया जाता है यह बच्चों में। तो दोस्तों, इसका बहुत ही बेस्ट रिजल्ट आता है जब आप बच्चों को देते हैं सर्दी खांसी में। तो इसे पिलाने से पहले एक बार डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। खुद से पिलाते तो हो सकता है कहीं बच्चों में साइड इफ़ेक्ट देखने को आ सकते हैं। तो इसका साइड इफ़ेक्ट है दोस्तों कि बच्चों का जी मचला सकता है, उल्टी आ सकती है और उसको थोड़ा-सा थकावट जैसा महसूस हो सकता है, सर दर्द हो सकता है और पेट दर्द हो सकता है। तो ये टेम्परेरी रहता है, चला जाता है। इसका डोज़ एंड ड्यूरेशन के बारे में बात करते हैं, इससे 5 दिन तक देना रहता है, ट्वाइस देना रहता है। जैसा अगर बच्चे का वज़न अगर 10 किलो है तो उसे 2.5 ml ट्वाइस देना है, या बच्चे का वज़न 15 किलो है तो उससे 5 ml देना है, ट्वाइस दे सकते हैं। तो दोस्तों, जिस तरह से डॉक्टर एडवाइस करता है आप उसे ज़रूर फॉलो करें। इसके मॉलिक्यूल के वर्क के बारे में देखें तो इसका मॉलिक्यूल क्या एंटी हिस्टामिन है। तो ये क्या करते हैं, एलर्जिक रिएक्शन जैसे नाक बहना, नाक छींक आना, इसको कम करता है। और इसका जो दोस्तों, यह इसमें जो डीकंजेस्टेंट है, तो ये क्या करता है कि जो ब्लड वेसल्स रहते हैं उसे थोड़ा-सा नैरोइंग करता है ताकि जो कंजेशन था स्टफ़ी नोज़ का वह कम हो जाए। और इसके अंदर पैरासिटामोल ये क्या करता है कि एंटीपायरेटिक होने की वजह से बुखार कम करता है और साथ में बदन दर्द करता है। तो इस तरह से इसके मॉलिक्यूल काम करते हैं दोस्तों। अगर वीडियो में दी गई इन्फॉर्मेशन आपको इन्फॉर्मेटिव लगती है तो एक लाइक कर दें। चैनल पे आप पहली बार चैनल को सब्सक्राइब कर लें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। ये मोस्टली आपको ऑल मेडिकल में अवेलेबल ईज़िली मिल जाते हैं। अगर कोई डाउट है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं।